بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ بخیر و عافیت ہوں گے. آج ہم پڑھیں گے اپنا سبق نمبر 36 جو کہ پریزنٹ پرفیکٹ کے بارے میں اور اس کے پیسیو وائز کے بارے میں بحث کریں گے. لیکن اس سے پہلے ہم ریوائز کرنا چاہیں گے جو کچھ ہم نے کل پڑھا تھا. کل ہم نے پڑھا تھا پاسٹ کنٹینیوس کے بارے میں, اور میں نے بتایا تھا پاسٹ کنٹینیوس کن کو کہتے ہیں. پاسٹ کنٹینیوس ان جملوں کو کہا جاتا ہے جن کے آخر میں رہا تھا, رہی تھی, رہے تھے, رہی تھی وغیرہ آئے, ان کو ہم بولیں گے پاسٹ کنٹینیوس. اس کی مثال آپ دیکھ سکتے ہیں, آم کھایا جا رہا تھا, یا میری گاڑی نہیں بیچی جا رہی تھی, وغیرہ وغیرہ. اس طرح کے بہت ساری مثالیں آپ اپنے حساب سے لے سکتے ہیں, لیکن مثالیں صحیح ہونی چاہیے, اس میں رہا تھا وغیرہ آنا چاہیے. آگے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاسٹ کنٹینیوس کا استعمال ہم کب کریں گے. پاسٹ کنٹینیوس کا استعمال ہم کرتے ہیں ماضی میں کوئی کام ہو رہا تھا اس کو بتلانے کے لیے, ہم اس کا استعمال کرتے ہیں. پاسٹ کنٹینیوس کی کل چار قسم ہوں گی. پاسٹ کنٹینیوس افرمیٹیو, پاسٹ کنٹینیوس نیگیٹو, پاسٹ کنٹینیوس انٹروگیٹیو, پاسٹ کنٹینیوس انٹروگیٹیو نیگیٹیو. ٹھیک, پاسٹ کنٹینیوس کی اگر ہم ہیلپنگ ورب کی بات کریں تو اس کے کل ہیلپنگ ورب ہیں واز بینگ یا ور بینگ. واز بینگ کا استعمال سنگولر کے ساتھ ہوتا ہے, اور ور بینگ کا استعمال پلورل کے ساتھ ہوتا ہے. اور آئی کے ساتھ آپ واز استعمال کریں گے, اور یو اگر آپ اس کو واحد کے معنی میں لیتے ہیں تو اس کے لیے آپ ورب کا استعمال کریں گے, اور اس میں ہم ورب کے تھرڈ فارم کا استعمال کرتے ہیں. اگر ہم اس کو اسٹرکچر کے نائیے سے دیکھیں تو سب کا اسٹرکچر ہوگا. سب سے پہلے ہم کہیں گے پاسٹ کنٹینیوس افرمیٹیو کی اگر ہم بات کریں تو سب سے پہلے ہم کہیں گے سبجیکٹ, اس کے بعد ہیلپنگ ورب, ہیلپنگ ورب میں واز یا ور, اس کے بعد بینگ, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم, اس کے بعد دیگر ورڈس. اگر نیگیٹو کی بات کریں تو سب سے پہلے ہم سبجیکٹ کہیں گے, اس کے بعد ہیلپنگ ورب, واز یا ور, اس کے بعد ناٹ, اس کے بعد بینگ, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم, اس کے بعد دیگر ورڈس کا استعمال کریں گے. اگر آپ انٹروگیٹو کی بات کریں تو سب سے پہلے ہم کوئسچن ورڈ کہیں گے, اس کے بعد ہیلپنگ ورب, واز یا ور, اس کے بعد سبجیکٹ, اس کے بعد بینگ, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم, اس کے بعد دیگر ورڈس کا استعمال کریں گے. اگر انٹروگیٹیو نیگیٹو کی بات کریں تو سب سے پہلے ہم کوئسچن ورڈ کہیں گے, اس کے بعد ہیلپنگ ورب, واز یا ور, اس کے بعد سبجیکٹ, اس کے بعد ناٹ, اس کے بعد بینگ, اس کے بعد ورب کی تھرڈ فارم, اس کے بعد دیگر ورڈس کا استعمال کریں گے. اور اگر آپ دکھانے والے کو یعنی کرنے والے کو دکھلانا چاہ رہے ہیں تو آپ یہاں پر جوڑ دیں گے بائی کے ذریعے, اور اس کے آبجیکٹیو کیس کو ہم جو ہے لائیں گے. اور آپ یہاں پر یاد رکھیں کہ ادر ورڈس کو آپ ڈوئر کے بعد بھی لا سکتے ہیں, ڈوئر کے پہلے, ضرورت کے حساب سے یہ بدلتا رہتا ہے. آگے چلتے ہیں اور ہم دوسرے حصے کی طرف جو کہ ایکسرسائز ہے, اور ایکسرسائز میں ہم الفاظ و معنی لیں گے. پہلا ہے کلچ, کلچ, کاسٹ, ساحل, کنٹرول ٹاور, کنٹرول ٹاور, کسٹمز, کسٹم, ڈیش بورڈ, ڈیش بورڈ, ڈیک, جہاز کا عرشہ, ڈپارٹنگ ٹرین, روانہ ہونے والی ٹرین, انجن, انجن, انکوائری, پوچھ تاچھ, انکوائری آفس, انکوائری آفس, انٹرینس, داخلہ یعنی داخل ہونے کی جو جگہ ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں انٹرینس, ایگزٹ, خروج یعنی مخرج نکلنے کا راستہ, اس کو بولتے ہیں ایگزٹ. اوکے گائز, آگے چلتے ہیں اور الفاظ و معنی لیتے ہیں افعال سے متعلق. پریچ, پریسٹ, پریسٹ, تبلیغ کرنا, پریفر, پریفرڈ, پریفرڈ, ترجیح دینا, پریپیئر, پریپیئرڈ, پریپیئرڈ, تیار کرنا, پروگریس, پروگریسڈ, پروگریسڈ, ترقی کرنا, پروہیبٹ, پروہیبیٹیڈ, پروہیبیٹیڈ, منع کرنا, پرومس, پرومسڈ, پرومسڈ, وعدہ کرنا, پروٹیکٹ, پروٹیکٹیڈ, پروٹیکٹیڈ, بچانا, پروف, پروفڈ, پروفڈ, ثابت کرنا, پرووائڈ, پرووائڈیڈ, پرووائڈیڈ, مہیا کرنا, پش, پشڈ, پشڈ, دھکا دینا. تو ہمارے افعال سے متعلق الفاظ و معنی ہوئے. آگے چلتے ہیں اور روزانہ استعمال ہونے والے جملوں کی پریکٹس کرتے ہیں. پہلا ہمارا ہے ویری ویل, بہت اچھا. وزٹ اس اگین, دوبارہ آنا. ویٹ اے منٹ, آئی ایم کمنگ, بس ایک منٹ میں ابھی آیا. واٹ پٹ دیٹ آئیڈیا انٹو یور ہیڈ, تم کہیں گے یہ خیال تمہارے دماغ میں آیا کیسے. واٹس آل دس نان سینس, یہ کیا بکواس ہے.
आगे चलते हैं, क्या हुआ है तुम्हें? तुम कहेंगे व्हाट्स मैटर विद यू, आपकी आवाज को क्या हुआ? तुम कहेंगे व्हाट्स द मैटर विद योर वॉइस, क्या परेशानी है मेरे प्यारे? तुम कहेंगे व्हाट्स ट्रबलिंग यू डियर, आपका यहाँ क्या काम है? तुम कहेंगे व्हाट्स योर बिजनेस हियर, मुझे परवाह नहीं है। तुम कहेंगे हु केयर्स। आगे चलते हैं और हम ग्रामर एक्सरसाइज लेते हैं। सबसे पहले हम उर्दू में तर्जुमा करेंगे। हमारा पहला जुमला है माई फोटो वॉज बींग डिस्प्लेड इन द म्यूजियम। तुम कहेंगे म्यूजियम में मेरी तस्वीर की नुमाइश कराई जा रही थी, या मेरी तस्वीर की म्यूजियम में नुमाइश कराई जा रही थी, ये भी आप कह सकते हैं। या म्यूजियम में मेरी तस्वीर को पेश किया जा रहा था, भी डिस्प्ले के मैंने पेश किया जाना भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के यही माना होगा। हमारा अगला जुमला है वर यू बींग बीटन बाई पुलिस इन जेल। तुम कहेंगे क्या आप लोगों को जेल में पुलिस मार रही थी? तो हमने जो उर्दू में तर्जुमा किया ये एक्टिव वॉइस के हिसाब से किया, राइट, लेकिन यही तर्जुमा सही होगा, क्योंकि डूअर जब आ जाए तो हम जो एक्टिव वॉइस में तर्जुमा कर सकते हैं, बेहतर होता है सही तर्जुमा करना। तो वर यू बींग बीटन बाई पुलिस इन जेल, क्या आप लोगों को, लेकिन अगर आपने तो सिंगुलर में लिया, यू को वाहिद के माने में लिया, तो आप ले सकते हैं, ठीक है। वर यू बींग बीटन बाई पुलिस इन जेल, क्या आप लोगों को जेल में पुलिस मार रही थी? हमारा अगला जुमला है दे वर नॉट बींग परमिटेड टू इंटर द जू। तुम कहेंगे उन्हें चिड़ियाघर में दाखिले की इजाजत नहीं दी जा रही थी, उन्हें चिड़ियाघर में दाखिले की इजाजत नहीं दी जा रही थी, ओके, या दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जा रही थी, या उन लोगों को आपने लिख दिया है तो वो भी सही है, उन लोगों को चिड़ियाघर में दाखिले की या दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जा रही थी। आप ये कह सकते हैं उन लोगों को चिड़ियाघर में दाखिल होने की इजाजत नहीं मिल रही थी, भी आप कर सकते हैं, ठीक है। हमारा अगला जुमला है वाई वॉज योर सिस्टर बींग शिफ्टेड टू द हॉस्पिटल। तुम कहेंगे आपकी बहन को अस्पताल क्यों मुंतकिल किया जा रहा था, आपकी बहन को अस्पताल क्यों मुंतकिल किया जा रहा था। हमारा अगला जुमला है माई हाउस वॉज बींग पेंटेड एट दैट टाइम। तुम कहेंगे उस वक्त मेरे घर को पेंट किया जा रहा था, आप कह सकते हैं उस वक्त मेरे घर को रंगा जा रहा था, आप कह सकते हैं उस वक्त मेरे घर में पोताई हो रही थी, या मेरे घर की पोताई की जा रही थी, तो कोई सी भी माना चल जाएगा, लेकिन माना वही निकल कर आना चाहिए। तो ये हमारे जुमले हैं, इंग्लिश से हमने इसको उर्दू में तर्जुमा किया। आगे चलते हैं और हम उर्दू से इंग्लिश में तर्जुमा करते हैं। हमारा पहला जुमला है हमें अमेरिका बुलाया जा रहा था लेकिन हम नहीं गए। तुम कहेंगे वी वर बींग इन्वाइटेड टू अमेरिका बट वी डिड नॉट गो। वी वर बींग इन्वाइटेड टू अमेरिका, हमें अमेरिका बुलाया जा रहा था लेकिन हम नहीं गए, बट वी डिड नॉट गो, लेकिन हम नहीं गए। हमारा अगला जुमला है क्या इस वक्त घर की सफाई की जा रही थी, क्या इस वक्त घर की सफाई की जा रही थी। तुम कहेंगे वॉज द हाउस बींग क्लीन एट दैट टाइम, वॉज द हाउस बींग क्लीन एट दैट टाइम। हमारा अगला जुमला है राशिद को क्यों फोन किया जा रहा था। तुम कहेंगे वाई वॉज राशिद बींग कॉल्ड, वाई वॉज राशिद बींग कॉल्ड, राशिद को क्यों फोन किया जा रहा था। हमारा अगला जुमला है बैग नहीं खोला जा रहा था। तुम कहेंगे द बैग वॉज नॉट बींग ओपेंड, द बैग वॉज नॉट बींग ओपेंड, बैग नहीं खोला जा रहा था। हमारा अगला जुमला है क्या ट्रक में कचरा लादा जा रहा था। तुम कहेंगे वॉज द ट्रक बींग लोडेड विद गार्बेज, वॉज द ट्रक बींग लोडेड विद गार्बेज, क्या ट्रक में कचरा लादा जा रहा था। अगर आपने इस तरह कर दिया है वॉज द गार्बेज बींग लोडेड टू द ट्रक, यानी हो सकता है आप गार्बेज को ही, कचड़े को आप ऑब्जेक्ट यहाँ पर माने और वहां पर सब्जेक्ट माने, तो आप हो सकता है वॉज द गार्बेज बींग लोडेड टू द ट्रक और विद द ट्रक, ठीक है, लेकिन ये ज्यादा अच्छा होगा वॉज द ट्रंक बींग लोडेड विद गार्बेज। तो ये हमारे जुमले हैं जिनका हमने इंग्लिश में तर्जुमा किया। आगे चलते हैं और हम पैसिव वॉइस में बदलते हैं। हमारा पहला जुमला है दे वर रीडिंग बुक्स इन द रीडिंग हॉल। तुम कहेंगे बुक्स वर बींग रेड इन द रीडिंग हॉल बाई देम। हमारा अलग जुमला है आई वॉज नॉट कॉलिंग माई फादर एट दैट टाइम। तुम कहेंगे माई फादर वॉज नॉट बींग कॉल्ड बाई मी एट दैट टाइम। हमारा अगला जुमला है वॉज हुमेश मेकिंग अनाउंसमेंट इन द क्लास रूम। तुम कहेंगे वर अनाउंसमेंट बींग मेड इन द क्लास रूम बाई हुमेश। हमारा अलग जुमला है वाई वॉज द टीचर नॉट टीचिंग द लेसन। तुम कहेंगे वाई वॉज द लेसन नॉट बींग टॉट बाई द टीचर।
हमारा अलग जुमला आई वॉज जस्ट डायलिंग योर नंबर टू कॉल यू, हम कहेंगे योर नंबर वॉज जस्ट बींग डायल्ड बाई मी टू कॉल यू। हमारा अलग जुमला है द प्रोटेस्टर वर थ्रोइंग स्टोन्स एट द शॉप्स, हम कहेंगे स्टोन्स वर बींग थ्रोन बाई प्रोटेस्टर्स एट द शॉप्स। तो ये हमारे पूरे जुमले हैं, ये पूरा होमवर्क है जिसको हमने किया। आगे चलते हैं और हम पढ़ेंगे अपना सबक नंबर 36 जो कि प्रेजेंट परफेक्ट के बारे में। लेकिन उससे पहले हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, फिर हम इंशाल्लाह शुरू करते हैं। ओके गाइस, हमने ब्रेक ले लिया, अब आगे चलते हैं और हम पढ़ेंगे अपना आज का सबक सबक नंबर 36 जो कि प्रेजेंट परफेक्ट के बारे में। प्रेजेंट परफेक्ट किसे कहते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट उन जुमलों को कहा जाता है जिनमें किसी काम के पूरा होने से मुतालिक बात की जा रही, पूरा हुआ नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ ये सारी चीज़ें, ठीक है। और ख़ास करके इस तरह के जुमलों में आता है चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुकी हैं, चुका हूँ, चुकी हूँ वगैरह। तो जब भी हम कोई काम के पूरा होने के बारे में बात करेंगे तो इस तरह के जुमले आएंगे, इस तरह के कलिमात आएंगे। और सिर्फ यही नहीं है बल्कि कर लिया है भी आ सकता, लाया है भी आ सकता, ठीक है। तो इसमें भी काम के पूरा होने का पता चल रहा है, उसको बोलेंगे प्रेजेंट परफेक्ट। अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट की मिसाल देखें तो हम कहेंगे मैंने खाना खा लिया है, जैद कई बार ये किताब पढ़ चुका है, हम दो बार उमरा कर चुके हैं, उमरा ने कपड़े धुल लिए हैं या धो लिए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो मिसालें एक्टिव वॉइस की सारी राइट। तो इसमें अगर आप इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना चाहें तो चल सकते हैं। जैसे मैंने खाना खा लिया तो आप कहेंगे फूड हैड बीन, फूड हैज़ बीन टेकन या ईटन बाई मी। तो ये मिसालें ये प्रेजेंट परफेक्ट की है एक्टिव वॉइस की, इसको आप पैसिव वॉइस मान के चलें, ठीक है। आगे चलते हैं और हम बताएंगे प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल हम कब करेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट का इस्तेमाल हम करते हैं नंबर एक, माजी करीब में कोई काम हुआ था उसको बतलाने के लिए इसका आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। माजी करीब में जैसे आपने अभी कुछ देर पहले कुछ किया तो उसको बतलाने के लिए, मैंने खाना खा लिया, जैसे कि मैं खाना पका चुका हूँ, ठीक है। तो माजी करीब में आपने काम किया तो उसको बतलाने के लिए आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह से इसका इस्तेमाल होता है माजी में कोई काम आपने किया था और उसमें वक्त ना हो तो उसको बतलाने के लिए आप उसका जिक्र करेंगे। जैसे कि आप कहेंगे मैं मुंबई जा चुका हूँ, लेकिन आपने कब नहीं बताया, वक्त नहीं है, ठीक है, मैं मुंबई जा चुका हूँ, यानी आपने माजी में कोई काम कर चुके हैं, तो उसको बतलाने के लिए भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से इसका इस्तेमाल उस वक्त भी करते हैं जब हमने माजी में कोई काम शुरू किया था और अब भी वो काम है तो उसको भी बतलाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर हम काइंड्स ऑफ प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें तो उसकी कुल चार किस्में, प्रेजेंट परफेक्ट अफर्मेटिव, प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव, प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव, प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव। तो ये चार किस्में हैं प्रेजेंट परफेक्ट की। अगर हम बात करें प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब की पैसिव वॉइस में, तो इसका हेल्पिंग वर्ब हैज़ बीन या हैव बीन। हैज़ बीन का इस्तेमाल सिंगुलर शब्द के साथ होगा और हैव बीन का इस्तेमाल प्लूरल शब्द के साथ होगा। इसी तरह से आई के साथ भी आप हैव इस्तेमाल करेंगे गरचे वो सिंगुलर हो, और यू जो कि आप तुम के माने में लेते हैं अकेले के लिए, उसमें भी आप हैव बीन का ही इस्तेमाल करेंगे, और इसमें हम वर्ब के थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट अफर्मेटिव की अगर हम बात करें तो किन जुमलों को आ जाएगा, उन जुमलों को आ जाएगा जिनमें किसी काम के पूरा होने के बारे में बात की जा रही हो और उसमें जो है नफी ना हो और ना ही सवाल किया गया। जैसे कि आप कहते हैं मस्जिद में खाना तकसीम कर दिया गया है, आप कहेंगे आपको तकदीर के लिए बुलाया गया है, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे प्रेजेंट परफेक्ट अफर्मेटिव। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें बगैर फाइल को यानी करने वाले को जाहिर किए हुए, तो इसका स्ट्रक्चर होगा सबसे पहले हम सब्जेक्ट कहेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज या हैव, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद दीगर वर्ड्स का आप इस्तेमाल करेंगे। तो स्ट्रक्चर है प्रेजेंट परफेक्ट अफर्मेटिव का। अगर हम इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल होगी मस्जिद में खाना तकसीम कर दिया गया है, आपको तकरीर के लिए बुलाया गया, तो हम कहेंगे फूड्स हैव बीन डिस्ट्रीब्यूटेड इन द मॉस्क, आप कहेंगे यू हैव बीन इन्वाइटेड फॉर ए स्पीच। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म दीगर वर्ड्स। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हमने सब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह पे लिखा, हेल्पिंग वर्ब को हेल्पिंग वर्ब की जगह पे, बीन को बीन की जगह पे, और वर्ब को हमने वर्ब की जगह पे लिखा और उसके थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया और उसके बाद हमने दीगर वर्ड्स का इस्तेमाल किया है। तो ये सारी मिसालें हैं या खाके हैं किसके, प्रेजेंट परफेक्ट अफर्मेटिव के बगैर डूअर को जाहिर किए। लेकिन अगर आप जाहिर करना चाह रहे हैं करने वाले को तो इसका भी स्ट्रक्चर होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ड की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाय, उसके बाद डूअर, डूअर में आप ऑब्जेक्टिव केस को लिखेंगे, उसके बाद दीगर वर्ड्स को आप इस्तेमाल करेंगे, और कभी कभी अदर वर्ड्स डूअर डूअर के पहले ही आ जाता है
तो इसका भी आपको ख्याल रखना है। अगर इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल आपके सामने, अहमद खाना खा चुका है या मैंने खतूत लिख चुका हूँ, तो एक्टिव वॉइस में आप कैसे कहेंगे? आप कहेंगे अहमद हैज टेकन फूड, फूड हैज बीन टेकन बाय अहमद, ये पैसिव वॉइस है। ठीक, मैं खतूत लिख चुका हूँ कैसे कहेंगे? आई हैव रिटन लेटर्स। और पैसिव वॉइस में इसको कैसे बनाएंगे? आप बनाएंगे लेटर्स हैव बीन रिटन बाय मी। अगर आप इसको स्ट्रक्चर के नाहिए में देखेंगे तो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय डूअर। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह में लिखा हैज हैव हेल्पिंग वर्ब बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय, और डूअर को यहाँ पर देख सकते हैं हमने ऑब्जेक्टिव केस को लिखा, अहमद को हमने एज ऑब्जेक्ट इस्तेमाल किया, और यहाँ पर मी आया हुआ है जबकि यहाँ पर आई था। तो मैं आपको बता चुका हूँ कि आई का जो ऑब्जेक्ट बनेगा वो मी ही बनेगा, इसलिए यहाँ पर हमने इसको फॉलो किया है। तो ये सारी बातें हैं जब आप कोई जुमला कहते हैं जो प्रेजेंट परफेक्ट में, अफर्मेटिव में, और उसका करने वाला जाहिर है, आप उसको दिखलाना चाह रहे हैं। तो ये सारे बातें, ये सारी बातें, ये खाके उससे मुतालिक हैं। आगे हम बात करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव के बारे में। प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव किन जुमलों को कहा जाएगा? उन जुमलों को कहा जाएगा जिनमें किसी काम के पूरा होने के बारे में बात की जाए, घर से उसमें नहीं कहा, नहीं ना पूरा हो लेकिन फिर भी पूरा होने से मुतालिक गुफ्तगु की जाती है, और उसमें जो है नहीं हो सवाल ना किया गया उस। ठीक है, जैसे कि आप कहेंगे मस्जिद में खाना नहीं तकसीम किया गया बल्कि कुछ और तकसीम किया गया, या कुछ और भी आप मिसालें ले सकते हैं। आप कहेंगे आपको तकरीर के लिए नहीं बुलाया गया बल्कि किसी और को बुलाया गया, या किसी और काम के लिए बुलाया गया है। तो ये जुमले जुड़ेंगे तब जाकर के मिसालें वाजे होंगी। अब इसमें सिर्फ हमें एक ही जुमले को दिखाना इसलिए आपको अजीब लग रहा होगा, लेकिन ये जुमले सही है, इस्तेमाल होते हैं रोजाना की जिंदगी में। अगर हम इस तरह के जुमले बनाना चाहते हैं जो कि प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव में और पैसिव वॉइस में है, तो सबसे पहले हम कहेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैव या हैज, उसके बाद नॉट, उसके बाद बीन। आप देख लीजिए हैज बीन हैव बीन के दरमियान हमने नॉट को इस्तेमाल किया, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद दीगर वर्ड्स का हमने इस्तेमाल किया है। अगर हम इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल होगी मस्जिद में खाना तकसीम नहीं किया गया है। आप कहेंगे आपको तकरीर के लिए नहीं बुलाया गया, तो आप कैसे कहेंगे? फूड्स हैव नॉट बीन डिस्ट्रीब्यूटेड इन द मॉस्क। आप कहेंगे यू हैव नॉट बीन इन्वाइटेड फॉर स्पीच। अगर आप इसको स्ट्रक्चर के पराए में देखो तो सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव नॉट बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म दीगर वर्ड्स। सब्जेक्ट को हमने सब्जेक्ट की जगह पे लिखा, हेल्पिंग वर्ब को हमने हेल्पिंग वर्ब की जगह पे लिखा, नॉट को नॉट की जगह पे, बीन को बीन की जगह पे, वर्ब को हमने वर्ब की जगह पे लिखा थर्ड फॉर्म के साथ, और दीगर वर्ड्स को हमने इसको यहाँ पर लिखा है। तो स्ट्रक्चर है बगैर डोर को, यानी जो करने वाला उसको जाहिर किए हुए। लेकिन अगर आप जाहिर करना चाहते हैं जो काम करने वाला है, तो हम सबसे पहले सब्जेक्ट कहेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज बीन या हैव बीन, लेकिन नॉट आ जाएगा इसलिए हैज हैव, उसके बाद नॉट, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाय, उसके बाद डूअर, और इसके ऑब्जेक्टिव केस को आप जाहिर करेंगे। और अगर आप इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल में है अहमद ने खाना नहीं खाया या नहीं अहमद खाना नहीं खा चुका है। कहेंगे आप मैंने खतूत नहीं लिखे या मैं खतूत नहीं लिख चुका हूँ, दोनों तरह से इस्तेमाल होता है अलग अलग नाहिए से। तो अगर आप कहना चाहते हैं अहमद ने खाना नहीं खाया है या अहमद खाना नहीं खा चुका है, एक्टिव वॉइस में आप इसको कैसे कहेंगे? इसको आप कहेंगे अहमद हैज नॉट ईटन या टेकन फूड। और अगर आप कहना चाहते हैं पैसिव वॉइस में ये जुमला, तो आप कहेंगे फूड हैज नॉट बीन टेकन बाय अहमद। मैंने खतूत नहीं लिखे या मैं खतूत नहीं लिख चुका हूँ, तो कहेंगे आई हैव नॉट रिटन लेटर्स। एक्टिव वॉइस में, पैसिव वॉइस में कैसे कहेंगे? लेटर्स हैव नॉट बीन रिटन बाय मी। तो यहाँ पर मी हो गया, और मैं आपको बता चुका हूँ कि जी एक्टिव वॉइस का जो ऑब्जेक्ट होगा हमेशा पैसिव वॉइस में क्या आएगा? सब्जेक्ट की जगह पे आएगा। तो चूंकि लेटर्स प्लूरल था इसलिए हमने हैव लिखा। ठीक, और यहाँ पर मैंने बताया डूअर को जब आप जाहिर करना चाह रहे हो तो हम ऑब्जेक्ट के तौर पर लिखते हैं, इसलिए आई से क्या हो गया? ये आई से मी हो गया। अगर आप इसको स्ट्रक्चर में देखेंगे तो सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब हैज हैव नॉट बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म बाय डूअर। तो यहाँ पर सब्जेक्ट को हमने सब्जेक्ट की जगह पे लिखा, हैज हैव को हैज की लिखा, नॉट को नॉट की जगह पे, बीन को बीन की जगह पे, वर्ब की थर्ड फॉर्म को हमने यहाँ पर लिखा, बाय को हमने बाय की जगह पे लिखा, और डूअर को हमने यहाँ पर लिखा। तो ये खाका है किसका? ये खाका है प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव का डूअर के साथ। आगे हम बात करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव के बारे में। प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव किन जुमलों का आ जाएगा? उन जुमलों को कहा जाएगा जिनमें किसी काम के पूरा होने से मुतालिक बात की जा रही हो जमाने हाल में, और उसमें सवाल भी किया गया हो। जैसे कि आप कहेंगे क्या उन लोगों को पार्टी में बुलाया गया है, आप कहेंगे क्या मस्जिद में दर्स दिया गया है आज। ठीक है, तो इसके अगर स्ट्रक्चर होगा, अगर इसके स्ट्रक्चर में बनाएंगे तो हम कहेंगे प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव का स्ट्रक्चर होगा क्वेश्चन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, सब्जेक्ट बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, और उसके बाद दीगर वर्ड्स का इस्तेमाल करेंगे। तो यह आपका स्ट्रक्चर होगा प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव का। अगर आप इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल में होगी क्या उन लोगों को पार्टी में बुलाया गया है, आप कहेंगे क्या मस्जिद में दस दिया गया है। तो क्या उन लोगों को पार्टी में बुलाया गया, आप कैसे कहेंगे? हैव दे बीन इनवाइटेड टू द पार्टी। अगर आप कहना चाहते हैं कि मस्जिद में दस दिया गया, तो आप कैसे कहेंगे? आप कहेंगे हैज प्रीच बीन डिलीवर्ड इन द मॉस्क। ठीक है, अगर आप इसको स्ट्रक्चर में देखेंगे तो क्वेश्चन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, सब्जेक्ट बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स। ठीक है, चूंकि ये दोनों जुमले हैं लफ्ज़े कैसे शुरू हुए इसलिए हमने इनको हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट किया,
और यही रूल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन मार्क की जगह हमने कुछ नहीं लिखा, और हमने हैज हैड को यहाँ पर लिखा है, उसके बाद सब्जेक्ट को लिख दिया है, उसके बाद बीन को लिख दिया है, उसके बाद वर्ब के थर्ड फॉर्म को लिख दिया, और उसके बाद दीगर वर्ड्स को हमने यहाँ पर लिख दिया है। तो हमारा स्ट्रक्चर है किसका, प्रेजेंट परफेक्ट इंटोगेटिव का मिसालों के साथ। और इसमें आप देख सकते हैं इसमें डूअर यानी करने वाले को नहीं जाहिर किया गया, लेकिन अगर आप करने वाले को भी जाहिर करना चाह रहे, बतलाना चाह रहे कि किसी ने किया, तो वही स्ट्रक्चर होगा। सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड कहेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज या हैव, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाई, और उसके साथ हम डूअर को ला देंगे और उसके ऑब्जेक्टिव केस को लिखेंगे। मिसाल के तौर पर आप कहेंगे कि अहमद खाना खा चुका है, तो कहेंगे हैज अहमद टेकन फूड या ईटन फूड एक्टिव वॉइस में। इसी को पैसिव वॉइस में कैसे बनाएंगे, हैज फूड बीन टेकन या ईटन बाय अहमद, क्या तुम खुदूत लिख चुके हो, तो आप कैसे कहेंगे, आप कहेंगे हैव यू रिटन लेटर्स एक्टिव वॉइस में। पैसिव वॉइस में लेटर्स और सब्जेक्ट बनेगा, तो कहेंगे हैव लेटर्स बीन रिटन बाय यू, या पैसिव वॉइस है, ठीक है। क्वेश्चन वर्ड को जगह पे हमने यहाँ पर कुछ नहीं लिखा, इसकी वजह यह है कि दोनों जुमले कैसे स्टार्ट हो रहे हैं, लफ्ज क्या से, और जो रूल है वो ये है कि जब उर्दू का कोई जुमला लफ्ज कैसे शुरू हो तो हम डायरेक्टली हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट करते हैं। इसलिए हैज या हैव आ गया, हैज क्यों आया क्योंकि फूड ये सिंगुलर था सब्जेक्ट, और हैव आया क्योंकि ये लेटर से प्लूरल है। उसके बाद बीन हमने इस्तेमाल किया वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद बाई, उसके बाद डूअर को हमने इस्तेमाल किया, और चूंकि अहमद हमेशा अहमद ही रहेगा तीनों शक्लों में, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट और पोजेसिव में, इसी तरह से यू हमेशा यू ही रहेगा, इसलिए यहाँ पर कोई तब्दीली नहीं आई है। लेकिन हकीकत में यहाँ पर तब्दीली आई है, तो तब्दीली ये है कि यहाँ पर अहमद एज एन ऑब्जेक्ट आया हुआ है और यू भी एज एन ऑब्जेक्ट आया हुआ है, लेकिन एक्टिव वॉइस में यहाँ पर सब्जेक्ट के तौर पर आया हुआ है दोनों, ठीक है। अहमद यहाँ पर सब्जेक्ट के तौर पर आया हुआ है एक्टिव वॉइस में, और पैसिव वॉइस में यहाँ पर ऑब्जेक्ट के तौर पर आया हुआ है। इसी तरह से यू यहाँ पर एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट के तौर पर आया हुआ है, और पैसिव वॉइस में यहाँ पर ऑब्जेक्ट के तौर पर आया हुआ है। तो ये मिसालें हैं किसकी, प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव की डूअर के साथ। आगे हम बात करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव के बारे में, तो उसकी तारीफ क्या होगी, इसकी तारीफ होगी प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव उन जुमलों को कहा जाएगा जिनमें किसी काम के पूरा होने से मुतालिक बात की जा रही है, उसमें सवाल भी किया गया हो और उसमें नहीं भी हो। जैसे कि आप कहेंगे उन लोगों को इस बारे में खबर क्यों नहीं दी गई है, आप कहेंगे क्या मेरा नाम स्टेज पर नहीं पुकारा गया है, तो इन जुमलों को आप क्या कहेंगे, इन जुमलों को कहेंगे प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें बगैर डूअर को जाहिर किए हुए, तो सबसे पहले हम क्वेश्चन वर्ड कहेंगे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद बीन, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद दीगर वर्ड्स का आप इस्तेमाल करेंगे, तो स्ट्रक्चर हो जाएगा किसका, प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव का। अगर इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल होगी उन लोगों को इस बारे में खबर क्यों नहीं दी गई, क्या मेरा नाम स्टेज पर नहीं पुकारा गया है, तो आप कैसे कहेंगे, व्हाई वर दे नॉट बीन इन्फॉर्म अबाउट इट, आप कहेंगे हैज माई नेम नॉट बी कॉल्ड ऑन स्टेज। अगर हम इसको स्ट्रक्चर करने से देख रहे हैं, तो सबसे पहले क्वेश्चन है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, सब्जेक्ट, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन वर्ड को हमने क्वेश्चन वर्ड के लिए लिखा है, उसके बाद हमने हैव को हेल्पिंग वर्ब की जगह लिख लिया, उसके बाद सब्जेक्ट यहाँ पर है आपका, उसके बाद हमने नॉट को लिखा, उसके बाद बीन को लिखा, और उसके बाद वर्ब के थर्ड फॉर्म को लिखा, और चूंकि इसमें दीगर वर्ड्स पाए गए थे इसलिए हमको यहाँ पर लिख दिया। तो हमारा पूरा स्ट्रक्चर प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव का बगैर डूअर को जाहिर किए हुए। लेकिन अगर आप डूअर को लाना चाह रहे हैं, काम करने वाले को लाना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले आप कहेंगे क्वेश्चन और उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, सब्जेक्ट, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय, डूअर, ऑब्जेक्टिव केस। अगर आप इसकी मिसाल देखें तो इसकी मिसाल होगी अहमद अब तक खाना क्यों नहीं खा चुका, या अहमद ने अब तक खाना क्यों नहीं खाया भी आप कह सकते हैं, तुम अब तक खुतूत क्यों नहीं लिख चुके हो, या तुमने अब तक खुतूत क्यों नहीं लिखे हैं भी आप कह सकते हैं। तो एक्टिव वॉइस में आप कैसे कहेंगे, आप कहेंगे व्हाई हैज अहमद नॉट टेकन फूड येट या ईटन फूड येट, तो कहेंगे Why has food not been taken या eaten by Ahmad yet, ये पैसिव वॉइस बन जाएगा। तुम अब तक खुतूत क्यों नहीं लिख चुके, या तुमने अब तक खुतूत क्यों नहीं लिखे, तो आप कैसे कहेंगे एक्टिव वॉइस में, एक्टिव वॉइस में कहेंगे आप Why have you not written letters yet, पैसिव वॉइस में आप कैसे कहेंगे, पैसिव वॉइस में आप कहेंगे Why have letters not been written by you yet। तो ये आपका आपकी मिसाल है। अगर आप इसको स्ट्रक्चर में देखेंगे तो सबसे पहले देखेंगे क्वेश्चन वर्ड हेल्पिंग वर्ब हैज हैव, सब्जेक्ट, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय, डूअर, ठीक है। उसके बाद व्हाई क्वेश्चन वर्ड हैज हैव, सब्जेक्ट, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, बाय, अहमद, और यहाँ पर दीगर वर्ड से येट येट, इसलिए इनको यहाँ पर लिखा है। तो मिसालें किसकी, प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेटिव की डूअर के साथ। तो ये आज के ग्रामर का सबक है। आज के सबक में हमने क्या सीखा, आज के सबक में जो गुफ्तगू हुई है वो प्रेजेंट परफेक्ट के बारे में हुई है। प्रेजेंट परफेक्ट किसे कहते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट उन जुमलों को कहा जाता है जिनमें किसी काम के पूरा होने से मुतल गुफ्तगू की जा रही हो, खासतौर पर इस तरह के जुमलों में आता है चुका है, चुकी है, चुके हैं, चुकी है, चुका हूँ, चुकी हूँ, इसी तरह से कर लिया है, लाया है वगैरह है, यानी काम के पूरा होने के बारे में बात की जा रही है। इसकी मिसाल में आप देख सकते हैं मैंने खाना खा लिया है, जैद कई बार ये किताब पढ़ चुका है, हम दो बार उमरा कर चुके हैं, उमरा ने कपड़े धुल लिए हैं। इनका इस्तेमाल कब करते हैं, इनका इस्तेमाल हम करते हैं नंबर एक माजी करीब में कोई काम हुआ था उसको बतलाने के लिए, इसी तरह से माजी में
बहुत पहले आपने किया था, लेकिन इसमें वक्त नहीं है मुतय्यन, ठीक है? इसके आप मुंबई बहुत पहले जा चुके थे, उसको बताने में मुंबई जा चुका हूँ, तो उस वक्त भी आप इसका इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह से माजी में आपने कोई काम शुरू किया था और वो काम मुसलसल चल रहा है, यानी अभी भी वो काम आप कर रहे हैं, तो उसको भी बतलाने के लिए आप इसका इस्तेमाल करेंगे। प्रेजेंट परफेक्ट की कितनी किस्में हैं? प्रेजेंट परफेक्ट की कुल चार किस्में होंगी, अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव, नेगेटिव। ओके, प्रेजेंट परफेक्ट के हेल्पिंग वर्ब अगर बात करें पैसिव वॉइस में, तो इसका पैसिव वॉइस हैज बीन या हैव बीन। हैज बीन का इस्तेमाल सिंगुलर के साथ होता है और हैव बीन का इस्तेमाल प्लूरल के साथ होता है। हैज बीन को हम हमेशा सिर्फ सिंगुलर के साथ इस्तेमाल करेंगे, हैव बीन के साथ हम आई भी इस्तेमाल कर सकते हैं और यू सिंगुलर के माने में भी। अलबत्ता ये प्लूरल के लिए खास है, लेकिन हम आई के साथ भी और यू के साथ भी हैव का इस्तेमाल करेंगे। आगे हमने बताया आपको कि इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे, और मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जितने भी पैसिव वॉइस है, सब में वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाएगा। अगर हम इसको स्ट्रक्चर के पैराए में देखें, कुल मिला करके प्रेजेंट परफेक्ट का अफर्मेटिव का स्ट्रक्चर होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, हैज, हैव, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स। परफेक्ट नेगेटिव की बात करें, प्रेजेंट परफेक्ट नेगेटिव की, तो हमारा स्ट्रक्चर होगा सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, हैज, हैव, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स। अगर हम इंट्रोगेटिव की बात करें सवाल वाले जुमले की, तो क्वेश्चन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब, हैज, हैव, सब्जेक्ट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स। प्रेजेंट परफेक्ट इंट्रोगेटिव नेगेटिव की बात करें, तो उसका स्ट्रक्चर होगा सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, हेल्पिंग वर्ब, हैज, हैव, सब्जेक्ट, नॉट, बीन, वर्ब की थर्ड फॉर्म, दीगर वर्ड्स। अगर आप डू वर्ड को लाना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। तो ये हमारी बातें हैं ग्रामर से मुतालिक, और आज के सबक में हमने यही सब पढ़ा है। अब हम आपके सवाल लेते हैं, फिर इंशाल्लाह हम आगे चलते हैं दूसरे हिस्से की तरफ। ओके गाइज, आगे चलते हैं और दूसरे हिस्से की तरफ, जो कि एक्सरसाइज यानी मश्क पर मुश्तमिल है, और इसमें हम अल्फाज मानी लेंगे। इसमें से हमारा पहला है फैन, पंखा। उसके बाद है फाइन, जुर्माना। फाइन का मतलब ठीक होना भी होता है, जुर्माना भी होता है। फ्लैग, झंडा। फॉरेन करेंसी, गैर मुल्की करेंसी। गुड ट्रेंस, मालगाड़ी, मालगाड़ी जो होती है उसको बोलते हैं। हॉर्न, सीटी। लगेज, सामान। लॉस्ट लगेज, गुमशुदा सामान। नो स्मोकिंग, सिगरेट नोशी मना है। ये चूंकि एक जुमला हो जा रहा है, लेकिन चूंकि नो स्मोकिंग आप इसको वर्ड मान लें। ओशन, समंदर। इसको आप ओशियन नहीं पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? ओशन, समंदर, ठीक है। आगे चलते हैं, मजीद अल्फाज मानी लेते हैं। रेगुलेशन, हम इसको पढ़ते हैं रेगुलेशन ना, अक्सर लोग इसको क्या पढ़ते हैं? रेगुलेशन, बट ये रेगुलेशन, रेगुलेशन, जाप्ता या उसूल। रूल्स, कवायद। सी पोर्ट, बंदरगाह। सीट, जगह। सिग्नल, इशारा। टिकट, टिकट, इसको अक्सर लोग पढ़ते हैं टिकट, टिकट ये उर्दू में है, इंग्लिश में क्या होगा? टिकट, टिकट, टिकट। वेटिंग रूम, इंतजार गाह या इंतजार करने वाला कमरा। व्हील, पहिया, आप इसको व्हील नहीं पढ़ेंगे, व्हील, पहिया। विसल, विसल, सीटी, ठीक है। आगे चलते हैं और मजीद अल्फाज मानी लेते हैं अफाल से मुतालिक। पहला है क्वारल, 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 लड़ाई करना। क्वेश्चन, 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 सवाल करना। यहाँ पे चा की आवाज, हल्की सी चा की, ओके, शन की नहीं, चा की। क्वेट, क्वेटेड, क्वेटेड, हवाला देना। रेन, रेन, रेंड, बारिश होना। रीच, रीच्ड, रीच्ड, अक्सर लोग इसको गलत पढ़ते हैं, रीचेड कह देते हैं, रीचेड नहीं होगा, रीच्ड, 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 पहुंचना। रिएक्ट, इसको अक्सर लोग पढ़ते हैं रिएक्ट, रिएक्ट नहीं होगा, रिएक्ट, रिएक्ट, रिएक्टेड, रिएक्टेड, रद्द अमल करना। रिसीव, रिसीव्ड, रिसीव्ड, लेना या पाना या हासिल करना। रिसाइट, रिसाइटेड, रिसाइटेड, तिलावत करना। रिकग्नाइज, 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 पहचानना। Refused, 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 इनकार करना। तो हमारे अल्फाज व मानी थे अफाल से मुतलिक। आगे चलते हैं और रोज़ाना इस्तेमाल होने वाले जुमलों की प्रैक्टिस करते हैं, जिसमें से हमारा पहला जुमला है, वैसे भला तुम हो कौन? तुम कहेंगे हु माइट यू बी। संभल कर, कहीं ऐसा ना हो कि गिर पड़ो, तुम कहेंगे वॉक केयरफुली लेस्ट यू शुड फॉल। हमें उसे बहुत जल्द पूरा करने की ज़रूरत है, तुम कहेंगे वी नीड टू कम्प्लीट इट वेरी सून। बहुत खूब, वेल डन,
क्या बकवास है, क्योंकि वॉट नॉन सेंस। ओके आगे चलते हैं, मजीद जुमले लेते हैं जिसमें से हमारा पहला जुमला है, कितने दुख की बात है, तुम कहेंगे वॉट अ पीटी, कितने शर्म की बात है, वॉट अ शेम, कितनी हैरत की बात है, वॉट अ सरप्राइज, क्या खूब मंजर है, वॉट अ व्यू, कितना अच्छा ख्याल है, वॉट एन आइडिया। तो हमारे रोजाना इस्तेमाल होने वाले जुमले हुए। आगे चलते हैं और हम ग्रामर का हिस्सा लेते हैं, और चूंकि आज हमने प्रेजेंट परफेक्ट के बारे में पढ़ा पैसिव वॉइस में, इसलिए हम उसी के मुताबिक जुमले लेंगे। पहला हमारा जुमला है, दिस लेसन हैज बीन मेड रिटन। मेक राइट का माना होता है लिखाना। ओके मेड रिटन मतलब थर्ड फॉर्म। ओके मेक राइट का मतलब लिखाना, राइट के मतलब होता है लिखना, लेकिन मेक राइट का मतलब लिखाना, जैसे आप कोई चीज लिखाएं, इमला कराना इस बारे में। हैव यू बीन शिफ्टेड टू अमेरिकन जेल। इसको हम अमेरिकन अमेरिकन ही पढ़ेंगे, क्या अमेरिकन अमेरिकन हम लोग पढ़ते हैं अमेरिकन, ये उर्दू में है बट अमेरिकन होगा। ओके महमूद हैज नॉट बीन गिवेन हिज राइट। गिव के माने देना, राइट का मतलब हक, अब इसको सही के माने में नहीं लेंगे, राइट का मतलब होता है हक, राइट्स भी आप कह सकते हैं। वाई हैव दोज गर्ल्स नॉट बीन सर्व द फूड। सर्व द फूड का मतलब खाना देना, ठीक। दिस हाउस हैज बीन सोल्ड फॉर 30,000 USD, ठीक है 30,000। तो इन जुमलों को आपका उर्दू में, आपको उर्दू में तर्जुमा करना होगा। हमारे अगले जुमले हैं, आपको सामान भेजा जा चुका है, क्या चोर को पकड़ लिया गया है, उन लोगों को अब तक तनख्वाह क्यों नहीं दी गई है, बदकिस्मती से तुम्हारे भाई का सिलेक्शन नहीं हुआ है, क्या यह सबक पढ़ाया जा चुका है। बदकिस्मती से का मतलब होता है अनफॉर्चुनेटली, अनफॉर्चुनेटली सिलेक्शन होना सेलेक्ट, चूंकि पैसिव वाइज सेलेक्ट का मतलब होता है सेलेक्ट करना, लेकिन चूंकि पैसिव वाइज में तो इसी तरह से तर्जुमा होता है इसका। अगर हम तनख्वाह की बात करें तो सैलरी आती है, सैलरी। ओके तो इन जुमलों को आपको इंग्लिश में तर्जुमा करना होगा। आगे चलते हैं और हमारे जुमले हैं, इनको आपको पैसिव वाइज में तब्दील करना होगा। इसमें से पहला हमारा जुमला है, इंडियन आर्मी हैज ट्रेन 30 न्यू ज्वाइनर्स। द हिंदू हैज पब्लिश दिस न्यूज। द हिंदू अखबार का नाम है। ओके अखबार का नाम है। पब्लिश का मतलब इशाद करना, छापना, नशर करना, चूंकि इसको तर्जुमा नहीं करना है, पेशेवर में बदलना है, लेकिन फिर भी तर्जुमा जानना चाहिए हमारे लिए। आई हैव नॉट इंट्रोड्यूस खालिद टू द मैनेजर येट। हैव यू इन्फॉर्म द पुलिस अबाउट द केस। वेयर हैव यू सेंट माई पार्सल। हैज माई अंकल सोल्ड हिज ओल्ड बंगलो। ओके तो ये जुमले हैं, इनको आपको पेशेवर में बदलना होगा। तो इन्हीं के साथ हमारा आज का सबक खत्म हुआ। उम्मीद करता हूँ कि सारी बातें वाज़ह होंगी इंशाल्लाह। इन्हीं कलिमात के साथ आपसे रुख्सत होते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Thank you.